कराची में आज वक्फे वक्फे से तेज़ समुद्री हवाएं चलने का इम्कान। शहर कायद में आज वक्फे वक्फे से तेज़ समुद्री हवाएं चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिंध के बेशतर मकामात पर मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने बताया कि कराची में भी मौसम गर्म रहेगा, जबकि आइंदा 3 रोज़ के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। इसके अलावा आज वक्फे वक्फे से मगरिब और जुनूब मगरिब से तेज़ समुद्री हवाएं चलती रहेंगी। शहर कायद में आज वक्फे वक्फे से तेज़ समुद्री हवाएं चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिंध के बेशतर मकामात पर मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने बताया कि कराची में भी मौसम गर्म रहेगा, जबकि आइंदा 3 रोज़ के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। इसके अलावा आज वक्फे वक्फे से मगरिब और जुनूब मगरिब से तेज़ समुद्री हवाएं चलती रहेंगी।